शाम धीरे धीरे नीचे उतर रही थी। आंगन के कोने में रखी मिट्टी की हांडी में चावल भीग रहे थे। पानी की हल्की सी ठंडक उंगलियों को छू कर निकल जाती थी। रसोई की खिड़की खुली थी और बाहर के पेड़ों से आती झींगरों की आवाज, जैसे कोई पुराना गीत जो सिर्फ शाम के वक्त ही बजता हो। चूल्हे पर तेल पहले से गर्म हो रहा था। उसकी हल्की सी खुशबू हवा में तैर रही थी और जैसे ही जीरा पड़ा, एक छोटी सी छन छन। मैं चम्मच धीरे घुमा रहा था, मानो ज्यादा आवाज भी इस शाम को परेशान कर देगी। बाहर आसमान हल्का गुलाबी हो चला था और घर के अंदर एक अजीब सी शांति थी। वो शांति जिसमें दिल अपने आप से बात कर लेता है। अंदर किसी के होने का एहसास था। कोई बोल नहीं रहा था, लेकिन दरवाजे के पास रखी चप्पल और कुर्सी पर पड़ा दुपट्टा सब कुछ कह रहे थे। कभी कभी सिर्फ सांस की एक हल्की सी आवाज और फिर सन्नाटा। पहला प्यार शायद ऐसा ही होता है, ज्यादा शब्दों का मोहताज नहीं। चावल धोकर हांडी चूल्हे पर रखी गई। पानी उबलने लगा और उसकी भाप से शीशे पर छोटी छोटी बूंदें जम गईं। मैं कपड़े से शीशा पोंछता रहा और हर बार झिंगुरों की आवाज थोड़ी और तेज लगने लगी। शाम ठंडी हो रही थी, पर घर के अंदर गर्मी बढ़ रही थी, सिर्फ चूल्हे की नहीं, दिल की भी। कुछ देर बाद मैं बाहर निकला। घर के सामने एक कच्ची सी गली थी। मिट्टी पर दिन भर की धूप अब भी ठहरी हुई थी। हम दोनों चुपचाप चल पड़े। पैरों के नीचे मिली हल्की सी खरखर। दूर कहीं से किसी रेडियो की बहुत धीमी धुन। हमने एक दूसरे की तरफ देखा नहीं, पर साथ चलना काफी था। पेड़ों के नीचे से गुजरते हुए पत्तों की खुशबू आती रही। आम के पेड़ से गिरा एक पक्का फल सड़क के किनारे पड़ा था। मैंने उसे उठाकर साइड में रख दिया, जैसे किसी छोटी सी जिम्मेदारी को निभा रहा हूं। वो मुस्कुराई, बहुत धीरे, जैसे हवा भी उस मुस्कान को चुरा न ले। घर लौटकर हमने सब्जी काटनी शुरू की। आलू और प्याज के छिलके धीरे धीरे टोकरी में गिरते रहे। चाकू की हल्की ठक ठक और रसोई में जलती पीली रोशनी। कभी कभी प्याज की तीखी खुशबू आंखों तक पहुंच जाती। वो हंसी छुपाकर मुझे टिश्यू पकड़ा देती। कुछ कहना जरूरी नहीं था। बाहरी कमरे में दिया जलाया गया। दिए की लौ हिली तो दीवारों पर परछाइयां भी हिल गईं। मैंने जमीन पर बिछी चटाई सीधी की और उस पर बैठकर हम चावल का इंतजार करने लगे। धान की खुशबू और उबलते पानी की आवाज घर को और भी अपना बना रही थी। कुछ देर बाद मैंने खिड़की के पास रखे पौधे को पानी दिया। मिट्टी से उठती गीली खुशबू शाम में खुल गई। एक बिल्ली चुपचाप आकर बैठ गई। मैंने उसके लिए छोटा सा दूध का कटोरा रखा। वो धीरे धीरे पी रही थी, मानो उसे भी पता हो ये वक्त शोर के लिए नहीं है। रात गहरी होने लगी। चावल पक गए, थाली में परोसे गए। ऊपर से थोड़ा सा घी। गर्म चावलों पर घी की खुशबू फैल गई। पहला निवाला चुपचाप खाया गया, सिर्फ चम्मच की हल्की सी खनक। खाने के बाद बर्तन धोए गए। पानी की गिरने की आवाज, स्टील पर बनती बूंदें,
और बाहर झींगरों की लगातार ताल। मैं एक बर्तन पकड़ता, वो पोंछकर साइड में रखती। कभी कभी हाथ टकरा जाते और हम दोनों एक पल के लिए रुक जाते। वो पल बस वहीं रह जाता, न आगे न पीछे। बाद में हम छत पर चले गए। ऊपर आसमान भी हमारे साथ धीरे धीरे चल रहा था। सब कुछ साथ साथ हो रहा था। फिर भी हम अपनी ही खामोश शांति में डूबे थे, बिना बात किए पर पूरी तरह एक दूसरे के पास। वो कुर्सी पर बैठ गई, मैं जमीन पर पास ही। उसके दुपट्टे का कोना हवा में हिल रहा था। मैंने उसे पकड़कर सीधा कर दिया। उसने आंखों से शुक्रिया कहा, बिना शब्दों के। थोड़ी देर बाद वो अपनी डायरी निकालती है। मैं आसमान देखता हूं। तारे कम थे, पर जो थे काफी थे। उसकी पेंसिल की हल्की सी आवाज, शायद वो भी वही लिख रही थी जो मैं महसूस कर रहा था। रात और गहरी हुई। पास खिले चमेली के फूलों की मीठी सुगंध हवा में घुलकर सांसों तक उतर रही थी। एक पल के लिए यूं लगा जैसे ये घर भी इस एक ही शाम के लिए बना हो, इस खामोशी, इस एहसास और हमारे साथ ठहर जाने के लिए। हमने छत पर ही चाय बनाई। छोटी सी केतली, 2 कप। चाय उबली तो अदरक की खुशबू हवा में फैल गई। पहला घूंट गर्म था, पर अच्छा लगा, और चुप रहना और भी आसान हो गया। फिर वो खड़ी हुई। अंदर जाने का वक्त आ गया था। सीढ़ियों से उतरते हुए पैरों की आवाज बहुत धीमी थी। दरवाजे पर रुककर हमने एक दूसरे को देखा। ज्यादा देर नहीं, बस इतनी कि दिल याद रख ले। उस रात में देर तक जागता रहा। झींगरों की सरगम अब भी कानों में गूंज रही थी। सब कुछ वही था, लेकिन मेरा दिल बदल चुका था। पहला प्यार शायद इसी को कहते हैं, छोटी छोटी चीजों में बस जाना, बिना कुछ कहे। सुबह जब धूप आंगन में उतरी तो शाम की शांति अब भी हवा में थी, जैसे वक्त ने उसे संभाल कर रख लिया हो, सिर्फ याद के लिए।